डॉली किचन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना कर पाएं। हेलो एवरीवन, डॉली किचन में आपका स्वागत है। आज मैं कुकर के अंदर पॉपकॉर्न्स बनाने जा रही हूँ। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे लगेंगे। सिर्फ 1 या 2 मिनट के अंदर हमारे पॉपकॉर्न्स तैयार हो जाएंगे। इसे बनाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना कर पाएँ। तो आइए देखते हैं प्रेशर कुकर के अंदर हम पॉपकॉर्न्स कैसे बनाते हैं, बिल्कुल बाजार के जैसे और बहुत ही इजी। पॉपकॉर्न्स बनाने के लिए हमने कुकर को गैस पे रख लिया है और कुकर को गर्म कर लिया है। इसके अंदर हम डालेंगे ऑयल। तो ये हम अच्छे से ऑयल डाल देंगे। थोड़ा सा हम बटर भी डाल सकते हैं इसमें, थोड़ा फ्लेवर के लिए अगर आप डालना चाहें तो। ये हमने ऑयल डाल दिया है। ये मैं इसके अंदर बटर भी डाल रही हूँ। आप अपनी मर्जी से डाल भी सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं, बट इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा मेल्ट होने दे बटर को। इसके अंदर हम डाल देंगे ये मक्की के दाने। ये मैंने सिंपल दाने लिए हैं, कोई स्पेशल दाने नहीं लिए। इसे हम मिला लेते हैं। इसमें मैंने डाल दिया है नमक और ये डाल दिया है हल्दी। और आप देख रहे हैं कॉर्न्स हमारे फूलने लगे हैं और इसके ऊपर हम लगा देंगे ढक्कन। विसल मैंने निकाल दिया है, इसका रिंग मैंने निकाल दिया है। तो अब हमने फ्लेम कर दिया हाई। कौन सारे अपने आप बहुत जल्दी से निकल जाते हैं, बहुत जल्दी फूल जाते हैं। आप बीच में स्टर करते हुए साथ ही नमक और हल्दी डाल दें ताकि मेरे जैसे 1-2 बाहर निकल आए हैं तो बाहर ना निकले। तो अब हाई फ्लेम पे हम देखते हैं। अब टक टक की आपको आवाज आ रही है, कौन अंदर बन रहे हैं। बस हमें इसको हार्डली 1 या 2 मिनट लगेंगे। 1 मिनट हो गया है। अब हम इसका ढक्कन जो है खोल के देखते हैं। वाओ, आपने देखा है कि हमारे जो पॉपकॉर्न्स है पूरी तरह से तैयार हैं। इसे बनाने में हमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे लगेंगे, बहुत ही पसंद आएंगे। बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं है, एकदम सारे पॉपकॉर्न्स अच्छे से फूल के तैयार हुए हैं। आप इसे ट्राई जरूर करें और मुझे बताएं जरूर कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, ये मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।